www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وقال تبارك وتعالى إنا نحن نزل الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم معزز علماء کرام حفاظ عظام بھائیو دوستو بزرگو آج کی ہماری یہ محفل ایسی مجلس اور ایسی مناسبت والی ہے جس پر خوشیاں منانے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم عنایت فرمایا ہے ہمارے سامنے اس وقت دو الگ الگ پاروں کی آیتیں ہیں جو ذہن میں آ رہی ہیں ایک بیسویں پارے میں قارون کو خوب مال ملا تھا اتنا مال ملا تھا کہ اس کی چابیاں اٹھانا یہ بڑے بڑے طاقتور لوگوں کے لیے بھی بارے گراں اور مشکل کام تھا چابیوں کا حال یہ تھا تو پھر خزانوں کا حال تو کیا ہوگا بہت مال تھا لیکن وقت کے پیغمبر سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب اس کو نصیحت کر رہے تھے تو یہ فرمانے لگے کہ لا تفرح ان اللہ لا يحب الفریقین توجہ دیں گے بات بہت مختصر کریں گے فرمایا اترانے کی ضرورت نہیں ہے بہت زیادہ اکڑنے کی اور خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس طرح اکڑنے والوں کو اور خوش ہونے والوں کو بالکل پسند نہیں فرماتے یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی نصیحت ہے اس قارون کو جس کے پاس دنیا کا خزانہ بہت زیادہ تھا اس کے مقابلے میں گیارہویں پارے میں قرآن کریم کی دولت کا تذکرہ ہے کہ یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وَهُدًا وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا یہاں فَلْيَفْرَحُوا فرمایا کہ جب کسی قوم کو کسی انسان کو کسی قبیلے کو کسی خاندان کو کسی فرد کو قرآن کی دولت مل جائے تو یہ اللہ کے فضل کی بنیاد پر ملتی ہے یہ دنیا کے مال و منال دنیا کے بڑے نام کے بلبوتے پر نہیں ملتی فضل آپ توجہ دیں اس بات پر کہ فضل اس انعام کو کہتے ہیں اس نعمت کو کہتے ہیں جو انسان کو اس کے استحقاق کے بغیر محض عطیۂ خداوندی اور انتخاب خداوندی سے میسر ہوتی ہو علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ قل بفضل اللہ وبرحمتہ والی آیت نے یہ بتلا دیا کہ حفظ قرآن کی دولت یہ کسی کو اس کی محنتوں اس کی جد و جہد اور اس کی مشقتوں کی بنیاد پر نہیں ملتی یہ انتخاب خداوندی کی بنیاد پر مل جاتی ہے اور بعض ارباب بصیرت نے تو اتنی قیمتی بات لکھی
कि कारून के हाथ में दुनिया की चाबियां थीं तो उसको खुशी मनाने से रोका गया कि ला तफरा, और हाफिज़े कुरान के हाथ में आखिरत की चाबी आती है, अल्लाह के कलाम की चाबी आती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दस्तूर और मंशूर की चाबी आती है, तो उसको खुशी मनाने का हुक्म दिया गया कि कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिक फ़लयफ़रहू, कि जिनको ये कुरान की दौलत मिल जाए उन्हें खुशियाँ मनानी चाहिए, और साफ फरमाया कि हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन, जो भी दुनिया जमा कर रहे हो उनके मुकाबले में ये कुरान की दौलत करोड़ों दर्जा बेहतर और आला है। हमारे गुजराती मुआशरे में चाहे वो वोहरा बिरादरी हो या नॉन वोहरा बिरादरी हो, अल्हम्दुलिल्लाह एक ज़माने तक इसका रवाज रहा और लोगों में इसका चर्चा था कि कुरान करीम की कसरत से तिलावत करें। मैं इस पर गवाह हूँ और मैं आज इस बात का शाहिद हूँ कि क़ारी सुहेल साहब के दादा को हमने बरसा बरस पहले देखा कि वो सुबह 4 बजे से उठ जाते थे, कुरान करीम की तिलावत करते थे, उनके औराद व वज़ाइफ को मुकम्मल फरमाते थे और फिर वो अपनी चाय पीते थे। उस वक्त से जहन में ये बात चल रही थी कि खुदा इस बूढ़े मियाँ की दुआओं और तिलावत के सदक़े तुफैल इसकी औलाद में कुरान को ज़िंदा रखेगा। आज हमें नज़र आ रहा है कि उनके पोते के बेटे इस कम उम्री में हिफ्ज़े कुरान की दौलत से यहाँ तो मैसर और वो दस्तियाब उनको हो रहा है, सरशार हो रहे हैं, लेकिन ऐसे नेक लोगों की औलाद अगर यूरोप के कलीसाओं वाले माहौल में चली जाती है वहाँ भी अल्लाह उनको ज़ाये नहीं करते। ये मेरा आप सबको पैगाम है। सूरह कहफ की एक आयत कह रही है कि दो यतीम बच्चे थे, आप गौर से सुने, बहुत मुख्तसर बात करूँगा। दो यतीम बच्चे थे, उनके घर की दीवार गिरने के करीब थी, फ़अराद अन यनक़ज़, अल्लाह ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को हज़रत मूसा के साथ उस दीवार तक पहुँचाया। अल्लाह का निज़ाम तो देखो, इसलिए कि मैं इस पर एक जुमला बढ़ाने की जसारत कर रहा हूँ कि सैयदना खज़र ये तकवीनी पैगम्बर है, तो ये तकवीनी निज़ाम हुआ कि अल्लाह ने उन दोनों यतीम बच्चों की गिरती हुई दीवार को संभालने के लिए हज़रत खज़र को इतने दूर से स्पेशल सफ़र करके भेजा और उन्होंने उस दीवार को दुरुस्त कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया इनसे कोई उजरत तो ले लो, इसलिए कि तुमने तो इनके पूरे घराने को बचा लिया है। तो हज़रत खज़र ने शानदार जवाब दिया कि वह अम्मल जिदारु फ़कान लिग़ुलामैन यतीमैन फ़िल मदीनति वकान अबूहुमा सालिहा। इस आयत पर तवज्जो दो कि ये दीवार कोई छोटे मोटे आदमी की नहीं थी, कोई नॉर्मल पर्सन की नहीं थी, कोई रेगुलर आदमी की नहीं थी, ये स्पेशल आदमी की थी कि वो बहुत नेक आदमी था। ये दो यतीम बच्चे जो हैं, ऐसे यतीम तो दुनिया में कई एक हैं हज़रत खिज़र ने फरमाया, लेकिन ये दोनों यतीम बच्चे वो हैं जिनका बाप बहुत नेक था। फ़अराद रब्बुका अन यबलुगा अशुद्दहुमा, तुम्हारे रब ने ये चाहा कि ये दोनों बच्चे जब बड़े हो जाएं और बुलूग की उम्र को पहुँचे तो उस दीवार के नीचे छुपाए हुए ख़जाने को ये दोनों बच्चे निकाल लें और किसी के सामने मोहताज न बने, किसी के दस्त निगर न बने। खुदाए पाक ने उस ख़जाने की हिफाजत के लिए उस दीवार को सीधी करवाया सैयदना खिज़र और सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की हाज़री में। उलमा ने लिखा जो खुदा माँ बाप की नेकियों और उनकी सलाह व फलाह के बलबूते पर मादी नेमतों की हिफाजत कर लेता है और उनकी औलाद को मादी तौर पर ज़ाये नहीं होने देता, वो खुदा माँ बाप और बाप दादाओं की नेकियों की बुनियाद पर उनकी औलाद को ईमानी तौर पर भी कभी ज़ाये नहीं होने देता है।
इस वक्त हर एक आदमी की ज़बान पर एक चर्चा है कि हिंदुस्तान का मुस्तकबल क्या होगा, दुनिया का मुस्तकबल क्या होगा। ज़हनी तौर पर, फिक्री तौर पर इर्तिदाद की लहरें और उसकी जहरीली हवाएं हर एक के घर पर से गुज़र रही हैं। शऊरी गैर शऊरी आलम में हमारे बच्चों के जहनों को तालीम के नाम पर, तरबियत के नाम पर, डेवलपमेंट के नाम पर, विकास के नाम पर जहनों को तब्दील करने की कोशिश हो रही है। माँ बाप नहायत परेशान हैं कि फ्यूचर जनरेशन का क्या होगा। मेरे भाइयों, इसके लिए सिर्फ बुज़ुर्गों को दुआएं करा देने से कुछ नहीं होता है, बड़ों की दावतें करा देने से कुछ नहीं होता है, हदीये तोहफे दे देने से और मदरसों में रसीदें कटवाने से ही सिर्फ नहीं होता, ज़ात मेहनत भी करनी पड़ेगी। मैं इनकार नहीं करता हूँ, ये सब बहुत बड़ी नेकियाँ हैं, लेकिन सबसे पहले ख़ुद की कुर्बानी देनी पड़ेगी। वकान अबू हुमा सालिहा, हमें नेक बनना पड़ेगा, हमें अपनी औलाद के लिए आइडियल और नमूना बनना पड़ेगा, अपने घरों के पूरे निज़ाम को बदलना पड़ेगा, कुरान करीम के हाफिज़ हमें अपने बच्चों को बनाना पड़ेगा। एक बहुत बड़ी कमज़ोरी हमारी इस मुआशरे के अंदर, हमारी इस बिरादरी के अंदर ये भी पाई जा रही है। मैंने इंग्लैंड में भी कहा, यहाँ भी कह रहा हूँ कि गुजरात के मुसलमान पहले तो हाफिज़ बहुत कम बनाते थे, अब माशाअल्लाह बना रहे हैं, पहले ज़्यादा बनाते थे। दोनों किस्म की बातें हैं, अलग अलग इलाकों के एतबार से कर रहा हूँ। लेकिन जो लोग बनाते हैं वो हिफ्ज़ पर आकर एंड कर लेते हैं। हज़रत मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह अलैह से हमारे वालिद साहब सुनी हुई बात रहमतुल्लाह अलैह नकल फरमाया करते थे कि अधूरा हाफिज़ ये दुनिया के लिए फितने का बाइस बनता है। अधूरा हाफिज़ यानी हाफिज़ तो हो लेकिन आलिम न हो तो फिर वो बहुत बड़े फितने का बाइस बनता है। कभी कभी वो अल्लाह के अजाब का सबब बन जाता है, इसलिए कि हाफिज़ हो गया अब वो उसको संभाल नहीं पा रहा है, उसके हुकूक़ को अदा नहीं कर पा रहा है, उसके अल्फाज को ज़ाय कर रहा है, उसकी तिलावत नहीं कर रहा है। नसई शरीफ की एक रिवायत है कि जैसे एक ऊँट को आप किसी रस्सी के साथ बांध दो और वो गयूर होता है, छूटने के बाद किसी के हाथ में नहीं आता। रिवायत के अल्फाज है, लहू अशद्दु तफस्सियन मिनल इबिल, कि कुरान करीम ऐसा ही बहुत तेज़ी के साथ छूट जाता है जितना तेज़ी के साथ ऊँट भी अपने कीले से छूटता नहीं है। इसलिए ये आज हिफ्ज़ करने वाले चारों तलबा के माँ बाप को हम पुरजोर ताकीद और ताईद करते हैं कि जिस खुदा ने आपके बच्चों को हाफिज़ बनाया, खुदा के वास्ते इन बच्चों को उलमा भी बनाओ, इन बच्चों को हाफिज़े कुरान के साथ हामिले कुरान बनाओ, ताकि वो कुरान करीम के पैगाम को अपने सीनों में समा सकें और दुनिया को वर्तए हैरत से, परेशानी के भंवर से निकाल सके। इस वक्त तो दुनिया नहायत परेशानी के दौर से गुज़र रही है, अब उसको अगर कोई चीज़ निकाल सकती है तो वो कुरान ही निकाल सकता है। मुझे माफ़ करेंगे, बहुत डंके की चोट पर कह रहा हूँ, 25 साल से गुजरात में बल्कि ऑल वर्ल्ड लेवल पर एजुकेशन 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 का नारा चल रहा है। क्या तब्दीली आई मुझको बताइए। हम मुखालिफ नहीं हैं एजुकेशन के, लेकिन वो एजुकेशन कभी भी इनकलाब नहीं ला सकता है जिस एजुकेशन की बुनियादें कुरान पर न हो। अब लोगों ने एजुकेशन को कमाने का ज़रिया बना लिया है, लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं और इस एजुकेशन के नाम से कुरान करीम से दूर किया जा रहा है। ज़रूरत है इस बात की कि एजुकेशन को ज़रूर दर्जा दिया जाए, लेकिन सानवी दर्जा दिया जाए, अव्वलीन दर्जा कुरान करीम को हो। इसलिए कि निरी तालीम इंसान को इंसान नहीं बनाती, बल्कि निरी तालीम इंसान को कभी कभी हैवान बना देती है। तरबियत अगर हो तो फिर हैवान भी इंसान बन जाता है, चे जाए कि इंसान इंसान बन जाए। अगर तरबियत की जाए तो हैवान भी इंसानी सिफात से मामूर और मुशर्रफ हो जाता है, चे जाए कि फिर इंसान इंसान बन जाए। इसलिए ज़रूरत है हम खुद नेक बने। सुनने वाले पेरेंट्स से हमारी और एल्डर्स से हमारी ये ताकीद है, खुद एक आइडियल बने, नमूना बने, अपनी औलाद के लिए खुद दुआएं करें और उनके लिए दिन रात को एक करके उनको काम का और दुनिया के सामने नगीने वाला बनाएं।
दुनिया के सामने उनको नूर वाला बनाए, और ये उनको वक्त देकर और उनके पीछे मेहनत करके होता है। ऐसे ही हमारे जो तीन और बच्चे हैं, हम यकीन के साथ कहते हैं इनके नानाओं और दादाओं में से या इनकी दादियों और नानियों में से कोई ज़रूर बहुत नेक रहा होगा, जिनकी दुआओं के सदक़े तुफ़ैल ये बच्चे कुरान करीम को अपने सीनों में समा लेते हैं। ये कुरान करीम कोई ऐसी चलती फिरती किताब नहीं है कि उसको, अभी जो साहब अशार पढ़ रहे थे, एक शेर वाक़ेतन तवज्जो देने के काबिल था कि इन बच्चों के लिए इतना ही शरफ काफ़ी है कि इन्होंने एक एक आयत को याद करने के लिए कितनी दफ़ा पढ़ा होगा, अल्लाह अकबर, कितनी दफ़ा पढ़ा होगा। ज़रूरत है कि इन बच्चों के पास हम पानी पर दम करवाएं, इसलिए कि ये मासूम बच्चे हैं, इन्होंने रात दिन एक करके कुरान शरीफ पढ़ा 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 होगा। हज़रत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिवायत नकल की है उनकी ख़ुद की कि एक मुहद्दिस के पास एक साहब गए, बहुत बड़े आदमी थे, उन्होंने कहा अखरिज इलैय लिसानक, कि तुम अपनी ज़बान मेरे लिए निकालो, मैं तुम्हारी ज़बान का बोसा लेना चाहता हूँ। तो उनका, तुम क्या करोगे मेरी ज़बान का बोसा लेकर? फरमाया कि तुम्हारी ज़बान से बढ़कर किसकी ज़बान होगी जो दिन भर अल्लाह के रसूल की रिवायतें सुनाती है, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें सुनाती है, तो उससे बढ़कर कौन सी ज़बान होगी जो कंटिन्यू कुरान करीम को पढ़ते रहते हों, सबक में, सबक के पारे में, दौर में, फिर दौर के दौर में, दौर के दौर में। कल परसों एक साहब के बारे में सुना कि उन्होंने तरकेसर में हिफ्ज़ किया, अब वो कैनेडा चले गए, 120 दौर उन्होंने कुरान करीम के किए, सुभान अल्लाह, दौर 120, तो उन्होंने खुद कितनी तिलावत की होगी। लिहाजा इन हाफिज़ों को हकीर निगाहों से मत देखो, इनका ख़ानदान बड़ा मुबारकबादी के काबिल है। हमारे ये चारों बच्चे, हम उनको दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं, इन चारों के वालिदैन को, इनके ख़ानदान को, इनके असातिज़ा को, और उस मदरसे को जिस मदरसे के साये में रहकर इन्होंने हिफ्ज़े कुरान की दौलत से अपने आप को सरशार किया। अल्लाह ताला इन चारों ख़ानदानों में सिलसिले कुरानिया को जारी और सारी रखे। इस ख़ानदान के जितने लोग जहाँ कहीं बसते हों दुनिया में, अल्लाह उन सब को कुरानी दौलतों से मालामाल फरमाए। खुसूसन हम अपने भाई क़ारी सुहेल साहब को और उनके तमाम रिश्तेदारों को तहे दिल से मुबारकबाद पेश करते हैं, और ये याद दहानी करवाएंगे उनको कि आपके अपने दादा और अपने ख़ानदान की इन रिवायतों को आप हरगिज़ फरामोश न करें। जैसे वो बुनियादें रख कर गए और आज दीन और दुनिया के एतबार से आप कामयाब नज़र आते हैं, खुदा के वास्ते इस सिलसिले को थाम कर रखें ताकि आने वाली नस्लें ये भी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कामयाब होती रहें। और इनकी इस हिफ्ज़े कुरान की निस्बत पर दूर दराज से हमारे दीगर भाई तशरीफ़ लाए हैं और बहुत सी मस्तूरात ख़वातीन भी तशरीफ़ लाईं, वाक़ईतन ये मुबारकबादी के काबिल हैं। लोग शादियों के लिए तो दूर दूर से सफ़र करते हैं, लेकिन इस नेमत को नेमत समझा हो तो आदमी हज़ारों किलोमीटर दूर से सफ़र करके आता है। ये उसका सफ़र कुरान करीम से इश्क और उसकी वारफ्तगी और इश्क की बुनियाद पर होता है। इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि खुदा ख़ानदानों में इस कुरानी निज़ाम को जारी रखेगा। अल्लाह खूब कबूल फरमाए, मरहूमीन के लिए सदक़े जारिया बनाए। वक्त ज़्यादा नहीं है, अब हम इन चारों बच्चों को दस्तार पहना देंगे इनके असातिज़ा की हाज़िरी में, और फिर ये चारों बच्चे एक साथ कुरान शरीफ पढ़ लेंगे, दुआ कर देंगे, और 10 मिनट पहले मजलिस बर्खास्त हो जाएगी ताकि लोग अपनी अपनी ज़रूरतों से फारिग हो जाएं। जी खारे साहब।